ये HS82R का कार्बेटर है। इसमें पेट्रोल नहीं आ रहा है इसके प्राइमरी पंप में, तो मैं आपको बताता हूँ इसको सही कैसे कर सकते हैं आप। ठीक है, आपको सबसे पहले कार्बेटर पूरा खोल लेना है। देखिए हमारा पूरा कार्बेटर खुल गया है। इसे छुड़ाने की कोशिश मत करना वरना फट सकती है। तो ऐसे ही लेना है, एक डब्बे में पेट्रोल लेना है, उसमें ये कार्बेटर डाल देना है। हमने कार्बेटर के लिए पेट्रोल पहले रख रखा है, हमने ये कार्बेटर पेट्रोल में डाल दिया। बाकी का कार्बेटर अगली वीडियो में दिखाता हूँ कैसे होता है।